نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الشهر الحرام بالشهر الحرام والحرمات قصاص فمن اعتدى عليكم فاعتدوا عليه بمثل ما اعتدى عليكم واتقوا الله وَاعْلَمُوا أَنَّ اللَّهَ مَعَ الْمُتَّقِينَ وَأَنفِقُوا فِي سَبِيلِ اللَّهِ وَلَا تُلْقُوا بِأَيْدِيكُمْ إِلَى التَّهْلُكَةِ وَأَحْسِنُوا إِنَّ اللَّهَ يُحِبُّ الْمُحْسِنِينَ صَدَقَ اللَّهُ الْعَظِيمُ وَبَلَّغَنَا رَسُولُ النَّبِيِّ الْكَرِيمِ الصَّلَاةُ وَالسَّلَامُ عَلَيْكَ يَا رَسُولَ اللَّهِ وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا حبيب الله عزت و احترام کے لائق نمازی بھائیوں دوستو بزرگوں اللہ رب العزت کا لا تعداد مرتبہ شکر کہ جس کی توفیق سے درس قرآن کی عبادت کے ذریعے میں ہم سب حاضر ہیں دعا ہے کہ خالق کائنات ان بابرکت گھڑیوں کو ہم سب کے لیے نجات کا اور بخشش کا ذریعہ فرمائے آج کی گفتگو ترتیب وار آیت نمبر 194 اور 95 سے آپ کے گوش گزار کروں گا دونوں آیات مبارکہ اپنے اندر بڑا ہی اہم اور ہمارے لیے انفارمیٹیو ایک مسئلہ جو آپ گوش گزار کریں گے اس کو سمجھنا اور اس کے مطابق زندگی گزارنا ہمارے لیے بے حد ضروری ہوگا پہلی بات یہ ذہن میں رکھیں آیت کی طرف آنے سے پہلے یہ بات آپ اس لیے سمجھیں کہ اس کے بعد آپ کو یہ آیت مبارکہ پھر کلیئر سمجھ جائے گی اللہ تعالیٰ نے دنیا کے نظام کو چلانے کے لیے 12 مہینے مقرر فرمائے اور دنیا کے اس ٹائم پیریڈ کو اللہ تعالیٰ نے 12 مہینوں میں تقسیم فرمایا ان 12 مہینوں میں 4 مہینے وہ ہیں کہ جو شریعت مطہرہ میں حرمت والے مہینے ہیں حرمت والے مہینوں کا مطلب ہے کہ ان 4 مہینوں میں اہل اسلام پر ہر طرح کی جنگ جدل لڑائی فساد وہ باقی مہینوں کی نسبت زیادہ گناہ کا اور اللہ کی ناراضگی کا سبب ہے وہ حرمت والے مہینے 4 کون کون سے ہیں ایک ذی القعدہ کا مہینہ ہے ایک ذی الحج کا مہینہ ہے تیسرا محرم کا مہینہ ہے اور چوتھا رجب کا مہینہ ہے یعنی یہ 4 مہینے ذی القعدہ ذی الحج محرم اور رجب یہ 4 مہینے وہ ہیں کہ ان کو اللہ تعالیٰ نے حرمت والا مہینہ قرار دیا ہے اور ان کی حرمت حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے اعلان نبوت سے پہلے بھی تھی کہ ان 4 مہینوں میں جو ہے زمانہ جاہلیت میں بھی جو ہے وہ جنگ و جدل کرنا منع تھا اور وہ عرب لوگ اس پہ سختی سے عمل کرتے تھے اور جب سرکار اسلام اسلام نے نبوت کا اعلان کیا اور اسلام کا سورج طلوع ہوا تو اللہ تعالیٰ نے دین اسلام میں بھی ان 4 مہینوں کی حرمت کو قائم اور دائم رکھا اور پھر ایک زمانہ جاہلیت میں یہ کام ہوتا تھا کہ ان حرمت والے مہینوں میں سے جب کسی مہینے میں وہ جنگ کرتے تھے تو اس مہینے کو تبدیل کر دیتے تھے اس مہینے کو بھئی اللہ نہ کرے بھئی محرم والے مہینے میں اگر انہوں نے جنگ چھیڑی ہے تو وہ اپنی جنگ کو پورا کرنے کے لیے محرم کا نام صفر رکھ دیتے تھے اور صفر والے مہینے کا نام محرم رکھ دیتے تھے تو اللہ تعالیٰ نے پھر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے
खास तौर पर हज के खुतबा पे आपने जो है इसकी भी वजाहत फरमाई कि जहालत के जमाने में लोगों ने जो महीनों में तब्दीली की थी, अल्लाह ताला ने फिर से वो हज के महीने की, मुहर्रम के महीने की और ज़िलकाद और रजब के महीने की अल्लाह ताला ने फिर से इज्जत जो है वो बहाल फरमा दी है और अल्लाह ने फिर वक्त को पलटा कर उसी महीने को मुहर्रम वाला, उसी महीने को हज वाला, ज़िलकाद वाला और रजब वाला बना दिया है। और ये उम्मत मुस्लिमा पर अल्लाह का खसूसी फजल है और खसूसी मेहरबानी है कि जिन महीनों को अल्लाह ताला ने इज्जत और हुर्मत वाला बनाया है शरीयत मुताहरा में, अल्हम्दुलिल्लाह आज भी वही हुर्मत वाले महीने कायम है जिनको अल्लाह ने हुर्मत वाला बनाया है। एक ये चार महीने और दूसरा जुमे का दिन, ये भी बड़ी काबिले गौर बात है। फरमाते हैं कि बनी इसराइल के लोग जो है वो जुमे की तलाश में गलती का शिकार हुए, किसी ने हफ्ते के दिन को जुमा समझा और उसकी इज्जत करना शुरू कर दी, किसी ने इतवार के दिन को जुमा समझा और उसको अपने लिए बरकत वाला बना दिया, किसी ने पीर वाले दिन को जुमा समझा। हुजूर फरमाते हैं कि मेरी उम्मत को अल्लाह ताला ने जुमे का दिन वही मुकर्रर करके दिया है जिस दिन को अल्लाह ताला ने जुमे का दिन बना के भेजा है। यानी आज हम आका करीम के उम्मती जिस दिन को जुमा समझते हैं ये अल्लाह की तरफ से यही जो है जुमे का दिन मुकर्रर है और हमें अल्लाह ताला ने उसकी बरकतों से जो नवाजा है जो कि बेशुमार है। जिनमें खास तौर पर हुजूर फरमाते हैं कि जुमे वाले दिन एक ऐसा लम्हा होता है कि उस लम्हे में मेरा उम्मती जो भी दुआ करता है अल्लाह ताला उसकी दुआ को कबूल फरमा लेता है। और वो लम्हा कब होता है? जब इमाम साहब मिंबर पे बैठ जाते हैं, उसके मिंबर पे बैठने से लेकर उसके नमाज के सलाम के फेरने के दरमियान वो लम्हा होता है कि उस लम्हे में जो भी मोमिन दुआ करता है अल्लाह ताला उसे कबूल फरमा लेता है। तो इन हुर्मत वाले महीनों के हवाले से अल्लाह ताला ने फरमाया अश्शहरुल हराम बिश्शहरिल हराम, कि हुर्मत वाले महीने के बदले में हुर्मत वाला ही महीना होगा। एक वो जाहिलियत के जमाने में लोग हुर्मत वाले को चेंज कर लेते थे, यानी मुहर्रम को उन्होंने सफर बना दिया, सफर को मुहर्रम बना दिया। और अल्लाह ताला ने इस बात की तब्दील फरमाई कि तुम्हारे तब्दील करने से जो है कोई महीना हुर्मत वाला नहीं बन जाएगा बल्कि वही हुर्मत वाला महीना होगा जिसको अल्लाह ताला ने मुकर्रर कर रखा है। फरमा कर हुर्मतों की सांस सुन, और अगर कोई हुर्मत वाले महीनों में वो जंग छेड़ता है, हुर्मत वाले महीनों में जो है एहतराम और हुर्मत इज्जत को महफूज नहीं रखता, फरमाया उसके लिए किसास है, बदला है, जुर्माना है। और फरमाया फरमाने तथा अलैकुम फाकदू अलैह मिस्ले मा तदालिकुम, वह तुम्हारे साथ कोई भी ज्यादती करे तो जितनी वो ज्यादती करता है उतनी ज्यादती करना तुम्हारे लिए जायज है। फाकदू, तुम भी ज्यादती कर दो उतनी जितनी उसने की है, लेकिन साथ अल्लाह ताला ने खबरदार कर दिया वत्तकुल्लाह, अल्लाह से भी डरना, ये ना हो के ज्यादती का बदला लेते हुए तुम उससे भी ज्यादा ज्यादती कर बैठो जो किसी करने वाले ने की है। मसलन अल्लाह ना करे एक बंदे ने किसी को थप्पड़ नसीब किया, अब बदले में एक थप्पड़ जो है वो उसको लगाना बनता है, जायज है उसके लिए, लेकिन अल्लाह ने साथ ही यह फरमा दिया कि वत्तकुल्लाह, अल्लाह से डर के वो बदला लेना है। ये नहीं है कि बदला लेने में उस हद से बढ़ जाओ कि मारने वाले ने एक थप्पड़ मारा और तुमने थप्पड़ों की बरसात उस पे कर दी, या मारने वाले ने 20 की स्पीड से थप्पड़ मारा और तुमने बदले में 90 की स्पीड से थप्पड़ नसीब किया, तो वो जो इजाफा होगा वो ज्यादती होगा। इसलिए अल्लाह ने फरमाया वत्तकुल्लाह, अल्लाह से डरो। और जहां पर भी अल्लाह ताला ने बदला लेने की तालीम फरमाई है उसके साथ अल्लाह ने फरमाया माफ कर देना बेहतर, दरगुजर कर देना बेहतर।
और मुत्तकियों की अलामत है, मुत्तकी लोगों की अलामत है, अल्लाह से डरने वालों की अलामत है। कुरान मजीद में आगे आएगा अल्लाह ताला उसमें इरशाद फरमाता है मुत्तकी वो है कि वल्काज़िमीन अल-ग़ैज़ गुस्से को पी जाते हैं, वल-आफ़ीना मिन-नास और लोगों को माफ कर देते हैं, लोगों को माफ कर देते हैं, और ये अहले तक्वा का अमल होता है। हजरत इमाम ज़ैनुल आबिदीन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु वाकिया करबला के बाद जब मदीना शरीफ चले गए, एक यजीदी जो है वो पनाह ले रहा था, तो किसी ने उसको कहा कि आप जाओ इमाम ज़ैनुल आबिदीन के पास चले जाओ, वहां पे बड़ी मेहमान नवाजी भी होती है, आपको पनाह भी मिलेगी। वो यजीदी रात को मेहमान भी रहा और जब सुबह जाने लगा तो इमाम ज़ैनुल आबिदीन ने उसको तोहफे में कुछ जो है दिरहम और दिनार भी दे दिए। वो थोड़ी देर गया, थोड़ा सफर किया, फिर वापस आया और आके पूछता है कि इमाम ज़ैनुल आबिदीन आपने शायद मुझे पहचाना नहीं, आपने मेरी मेहमान नवाजी की है, आपने मुझे तोहफा दिया है, लगता है कि आपने मुझे पहचाना नहीं। इमाम ज़ैनुल आबिदीन फरमाने लगे मैंने तुझे पहचाना है और मैं जानता हूं कि तू मेरे अब्बा हुसैन के कातिलों में शामिल है और तू मैदान करबला में मेरे हुसैन के मुखालिफों में था, दुश्मनों में था, लेकिन वो जो करबला में तुमने किया वो यजीद का किरदार था और जो मैंने तेरे साथ करके तुझे भेजा है ये मेरे नाना मोहम्मद का और अब्बा हुसैन का किरदार। ये तकवावर ये मुत्तकी उसको पी जाते हैं, माफ कर देते हैं। इसलिए अल्लाह ने फरमाया जितनी कोई ज्यादती करता है उतनी तुम कर सकते हो, लेकिन वत्तकुल्लाह अल्लाह से डरते हो। वो एक इंच बराबर एक रत्ती बराबर भी वो बदले में ज्यादती होगी तो वो आपके सर पे कायम रहेगी और उसका हिसाब देना होगा। फरमाया वालमु और जान लो अन्नल्लाह वल-मुत्तकीन अल्लाह बदला लेने वालों के साथ नहीं है, अल्लाह तक्वा इख्तियार करने वालों के साथ है कि जो अल्लाह से डरते हुए किसी दुश्मन को इग्नोर कर देते हैं, किसी दुश्मन को उसके हाथ पे छोड़ देते हैं, अल्लाह ताला उनके साथ होता है। अब ये फैसला हमने करना है माशरे में रहते हुए, क्या हमने अपनी संगत में अल्लाह की संगत को तरजीह देनी है या अपनी संगतों में हमने जो है अना जिद और हठधर्मी को तरजीह देनी है। तो तकवे का ये सबसे बड़ा फायदा है कि जो तकवे की राह पे चलता है और जो अपने आप को अल्लाह के सपुर्द करके चलता है फिर अल्लाह की मदद और नुसरत उसके शामिल हो जाती है। फरमाया वअन्फिकु फी सबीलिल्लाह अल्लाह की राह में खर्च करो, वला तुल्कु बिअयदीकुम इला ताल्लुका और अपने आप को हलाकत में ना डालो, अपने आप को हलाकत में ना डालो। अब यहां पर अपने आप को हलाकत में डालने की मुख्तलिफ सूरतें हैं, ये पांच मैंने लिखी हैं और ये पांच कौल हैं। यानी अपने आप को हलाकत में डालने का क्या मतलब है, उसमें नंबर एक कोई बंदा खुदकशी की मौत मरता है, हराम है कि उसने अपने आप को हलाकत में डाल दिया, अपने आप को हलाकत में डाल दिया, गुनाह कबीरा कर लिया, ये वजूद उसके पास अल्लाह की अमानत है, इस अमानत में वो खयानत नहीं कर सकता। अगर वो इस जिस्म में अल्लाह के हुक्म के बगैर अल्लाह की मर्जी के बगैर कोई भी तब्दीली करेगा तो वो अपने आप को हलाकत में डालने वाला होगा, ठीक है। ये खुदकशी की हराम है, इसी तरह वो अपने जिस्म पे वो क्या उसको कहते हैं वो जो नाम लिखवाते हैं फिक्स नाम नहीं करवाते जिस्म पे, हाँ जी हाँ टैटू वो बनवाना भी जो है इसी के जोड़े में आएगा। फिर आजकल जो खुद साख्ता और मन घड़त वो आशिक मिजाज होते हैं वो भी ब्लेड मार मार के और पता नहीं क्या किया कर करके अपने जिस्म से खून निकालते रहते हैं, ठीक है, और वो इजहार करते हैं कि भाई हमसे बड़ा जो है वो सच्चा आशिक कोई, ये भी हराम है, ये भी हराम है कि उसने जिस्म में तब्दीली की, उसने जिस्म इसी तरह जो है वो अल्लाह ने कहा कि वो मंजूर हो जाए, वो जो एक बिल पेश हुआ जिंस की तब्दीली का, ठीक है, ट्रांसजेंडर के, ठीक है, वो उम्मीद है जो अब तक की मालूमात है उसके मुताबिक ये है कि वो रिजेक्ट हो रहा है,
और हो गया है। तो इस तरह अगर कोई बंदा अपनी जिंस को तब्दील करता है तो वो भी इसी जुमले में आएगा कि उसने अपने आप को हलाकत में डालने वाला काम किया। ठीक है, और इसी तरह अल्लाह का कर एक बंदा गुनाहगार है और वो गुनाह कर करके तौबा नहीं करना चाहता, उसने अपने बारे में खुद फैसला कर लिया कि मैं इतना गुनाहगार हूं कि अल्लाह मुझे माफ नहीं करेगा, तो तौबा ना करना ये भी अपने आप को हलाकत में डालने वाला काम है कि अल्लाह ताला ने और उसके रसूल ने खुला खुला ऐलान किया है कि शिर्क के अलावा अगर तुम्हारे गुनाह आसमान के किनारों तक भी पहुंच जाते हैं, बस तुम सच्चे दिल से तौबा करने वाले बन जाओ, इधर तौबा का सजदा करना तुम्हारा काम है और तुम्हारे गुनाहों पे पर्दे डाल रहा हूं अल्लाह ताला का बंदा पर्दे डाल सकता है। सुभान अल्लाह, एक गुनाह मेरा पीरमा देखे ते देवे देश निकाला, ते लख गुनाह मेरा मालिक देखे वो फिर भी पर्दे पाओ रहा। तो अगर कोई बंदा गुनाह की वजह से अपने लिए तौबा का दरवाजा बंद कर लेता है और उसी हालत में मर जाता है तो उसने भी अपने आप को हलाकत में डाल दिया। इसी तरह हलाकत की एक शक्ल यह है कि एक बंदा अल्लाह के रास्ते में अपना सब कुछ खर्च कर देता है, सब कुछ, और बाद में अपनी जरूरत के लिए लोगों के आगे हाथ फैलाता है, ये भी उसने अपने आप को हलाकत में डाल दिया। या जो है अपनी औलाद को महरूम करता है, अपनी औलाद को हक से महरूम करता है, ये भी उसने अपने आप को हलाकत में डाल दिया। हुजूर फरमाते हैं अपनी औलाद को इस हाल में छोड़ के जाओ कि वो किसी के आगे हाथ फैलाने वाली ना बने, उनके लिए इतना जमा करके जाओ, उनके लिए इतना कमा के जाओ कि वो अपने पांव पे खड़े हो सके, स्टैंड करके जाओ। इसलिए आका ने फरमाया कि ताकतवर मोमिन वो कमजोर से बेहतर है। इसी तरह एक जो है हलाकत में डालने वाली चीज ये है कि जो आजकल हमारे यहां ये जो जाहिल सूफिया होते हैं ना, जाहिल सूफिया, इनका इल्म नहीं होता और वो अपना एक उन्होंने मखसूस अंदाज स्टाइल बना रखा होता है, उसी को विलायत का नाम दिया होता है, उसी को सूफीज्म का नाम दिया होता है, जबकि ना वो कुरान के मुताबिक होता है ना हदीस के मुताबिक होता है। तो ऐसे जो सूफी मिजाज लोग होते हैं ना, उनमें ये एक चीज बड़ी होती है कि एक काम से अल्लाह ने मना किया है ना, वो बड़े बहादुर बन के करते हैं और वो अपने आप को सूफी जो है वो बनाते हैं माशरे में, जबकि ये भी हलाकत वाला काम है। मसलन एक बंदा शुगर का मरीज है, डॉक्टर ने मना किया कि भाई आपने जो है मीठी चीज नहीं खानी। मैंने कई बंदों से खुद मैंने कई बंदों से सुना कि शुगर ही लेवल पे ओए इन्हें हकीम मार देंगे, डॉक्टर ही इन्हें मार देंगे, कुछ नहीं होना, अल्लाह से सानू पक्का यकीन। ठीक है, और वो मतलब जलेबियां किलो किलो दे, बर्फी किलो किलो दे, मुकाबला पा। तो ये भी अपने आप को हलाकत में डालने वाला काम, यानी एक चीज का पता है कि उसने मुझे नुकसान पहुंचाना है। ये मसलन आग जल रही है, किसको नहीं पता कि आग जलाती है, कोई बंदा बहादुर बन नहीं नहीं कुछ नहीं होता है, देखो मैं स्नान मांगा। तो ये अपने आप को हलाकत में डालने वाला काम, तो अल्लाह ताला ने फरमाया अपने आप को हलाकत के कामों में ना डालो। इसी तरह इस्लाम ने जो रुख्स पे अता फरमाई, मसलन एक बंदा चलने से कासिर है घर में नमाज पढ़ ले, एक बंदा मुसाफिर हो गया है उसके लिए शरीयत रुख्सत देती है कि रोजा ना रखे। नहीं? एक बंदा जो है वो बैठ के नमाज नहीं पढ़ सकता, खड़े होके नहीं पढ़ सकता, इस्लाम कहते हैं इशारों से पढ़ ले, खड़े होके नहीं पढ़ सकता, बैठ के पढ़ ले, चौकड़ी मार के पढ़ ले, कुर्सी पे पढ़ ले, शरीयत ने उसको रुख्सत दी। एक बंदा बीमार है और उसके बावजूद वो अल्लाह के आगे बहादुरी बनाता है और दिखाता है और वो कहते हैं ले मेरे भी गोड़े दर्द करते हैं, तुसी कुर्सी पे बैठ के पढ़ दिया, देखो मैं सारी नमाज खड़े होकर पढ़ा, और उसी का पता चल रहा है दूसरी रकत में गिरा पड़ा होता है। ठीक है, तो इसलिए वो शरीयत ने जो उसको एक आसान रास्ता दिया है उसको अख्तियार ना करना, ये भी अपने आप को हलाकत में डालने वाला काम। ठीक है, इसी तरह औरतों में आदत होती है,
जज्बात का होना अच्छी बात है, लेकिन वो जज्बात अगर अल्लाह रसूल की तालीम के ताबे हो, पैरवी में हो, तो ये बहुत अच्छी बात है। ठीक है, एक दूध पिलाने वाली खातून है तो उसके लिए इजाजत है कि वो अपना रोजा जो है वो छोड़ सकती है, और इधर रोजे के शौक में वो बच्चे को भी रो रो के मारती है, अपने आप को भी हलकान करती है, तो ये भी अपने आप को हलाकत में डालने वाला काम होगा। तो अलगर्ज कोई भी ऐसा काम कि जो आपको हलाकत में डाले और शरीयत ने आपको उसकी मुतबादिल शक्ल अता फरमाई है, वो मुतबादिल शक्ल अख्तियार ना करना और अपने आप को जबरदस्ती उस मुश्किल काम में डालना, ये अपने आप को हलाकत में डालने वाला काम है। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत भी ये थी। हजरत आयशा फरमाती हैं, हुजूर के सामने जब दो काम होते और उन दोनों कामों में अल्लाह की तरफ से आपको अख्तियार होता कि ऐ हबीब आप इसमें से जो चाहे अख्तियार कर लें, तो हुजूर मुश्किल काम नहीं बल्कि आसान रास्ता अख्तियार करते थे ताकि मेरी उम्मत भी मुश्किल में ना पड़े। और फरमाया अहसनु एहसान किया करो, उसमें सलूक किया करो, इन्नल्लाह युहिब्बुल मुहसिनीन, अल्लाह एहसान करने वालों के साथ होता है। एहसान की दो किस्में होती हैं, एक एहसान इलल खालिक है और एक एहसान इलल मखलूक है। अल्लाह के साथ भी उसने सलूक और अल्लाह की मखलूक के साथ भी उसने सलूक, अल्लाह के साथ उसने सलूक और एहसान ये है कि अल्लाह जो हुक्म दे उसकी ताबेदारी करो, और मखलूक के साथ एहसान ये है कि मखलूक के साथ आसान रास्ता, शफकत वाला रास्ता, नरमी वाला रास्ता, प्यार वाला रास्ता, एक दूसरे की इज्जत और एहतराम वाला रास्ता इख्तियार करो। हजरत इमाम जाफर तैयार रज़ियल्लाहु तआला अन्हु फरमाते हैं कि मैं एक दिन सफर पे जा रहा था, रास्ते में एक दरख्त के नीचे आजड़ी अपनी बकरियां भेड़े लेकर वो आराम कर रहा था। फरमाते हैं मैंने देखा कि उसके सामने एक कुत्ता आया हांफता हुआ, तो उस आजड़ी ने अपने थैले से रोटी निकाली और कुत्ते को डाल दी, उसने खा ली। फिर उसने दूसरी रोटी निकाली और कुत्ते के आगे डाल दी, वो भी उसने खा ली। आपने तीसरी निकाली, वो भी उस कुत्ते ने खा ली। इमाम जाफिर तैयार फरमाते हैं कि मैंने उससे पूछा कि भाई तुम अपने लिए क्या लाए हो, वो कहते हैं कि हजूर जो अपने लिए लाया था वो तीनों रोटियां मैंने कुत्ते पे कुर्बान कर दी। मैंने पूछा खुद क्यों निकाली, कहा ये कुत्ता यहाँ का नहीं था, ये किसी और जगह से आया था और इसने जो जुबान निकाली हुई थी उसकी निकली जुबान जो है भूख की शिकायत कर रही थी, मैंने अपनी रोटी जो है उस कुत्ते पे कुर्बान कर दी है कि ये भी अल्लाह की मखलूक है, इसके साथ भी बेहतरी का मामला किया जाए। इमाम जाफर तैयार फरमाते हैं मैंने उसकी ये बात सुनी तो मैं हैरान हो गया कि जिस बंदे का नेकी का मामला अल्लाह की मखलूक में से जानवरों के साथ इस दर्जे का है, वो बंदा अल्लाह के बंदों के साथ किस तरह नेकी करता होगा और अल्लाह की जात के साथ उसका ताल्लुक किस तरह कर सकता होगा। आपने फरमाया मैंने फिर वो बकरियां खरीदी और मैंने वो लेकर उसको दे दी और उसको आजाद करवा दिया, गुलाम था उसके पैसे दे दिए आजाद करवा दिए, और वो कोई अल्लाह का मुत्तकी था, एहसान करने वाला था, नेकी वाला था, उसने सारा रेवड़ गरीबों में तकसीम करके जंगल में जो है अबादत में मसरूफ हुआ। फरमाते हैं कि वो अपने दौर का ऐसा मोहसिन बना, ऐसा नेकी करने वाला बना कि जमाने के औलिया चलकर उसकी ज़ियारत के लिए भी आते थे और उससे तालीम भी लिया करते थे। फरमाया इन अल्लाह के कुल मुसलमीन, अल्लाह एहसान करने वालों के साथ, नेकी करने वालों के साथ है। अल्लाह के हुजूर इल्तिजा है कि अल्लाह ताला आज के दरस से कुरान से मिलने वाली इन तालीमात को समझने की, सीखने की और इन पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए। वाखिर दुआ اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين في كل لحظة تفضل الله وتقبل دعاءنا وكلا يا حي يا قيوم يا حبيب من استغفر صلاتك إلى الله وصلاة ربنا عليك وصل على شؤون الله قلوبنا اللهم ربنا تقبل منا هذه الصلاة بشاعر ودرس القرآن بما جميع الحاضرين كما تقبلت من نبينا وصديقنا وشهداء الصالحين وصلى الله